देखो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू सच्चे की खुशियाँ। एस का मतलब समायरा, एच का मतलब हुमैरा, ए का मतलब आडा। तो फ्रेंड्स अभी हुमैरा हॉस्पिटल जाने वाले हैं क्योंकि उनको टॉन्सिल्स आ गए हैं, इसलिए दोनों भी हॉस्पिटल जाने वाले हैं। लेकिन हम लोग भी जाते थे उनके साथ हॉस्पिटल, लेकिन लेकिन मेरे को कल फीवर खत्म हुआ बोल के नहीं जा रहा। फ्रेंड्स मैं भी डैडी के साथ हॉस्पिटल जाने वाली हूँ। जो कल ही फीवर खत्म हुआ और आज थोड़ी सर्दी खांसी है, इसलिए दीदी नहीं जा पा रहे बोल के मम्मा भी घर पे रह रहे, इसलिए डैडी घर में जा रहे। हाँ तो नहीं जा रहे। वैसे आज सुबह में बहुत बारिश हुई थी, हाँ इसलिए डैडी ऑटो मंगाए ये अपना जाने के लिए। अच्छा हमारा तुम सुनो, मेरा एक प्रोजेक्ट है, तुम ना वो करेंगे? ठीक है, मैं ना ऑटो आया था कि मैं कर सकती इसके बाद को जाना हॉस्पिटल। मैं मदद करती हूँ, मैं हूँ ना। अच्छा ठीक है, बैठ के कर लेंगे यहाँ। हाँ। पहले दिखाए थे तो बहुत गिज हो गया था, मैं बैठ भी गई लेके आना मेहमान अपना इतना बकबक करे तो मैं बैठ भी गई। ठीक है, मैं चीज सामान लेके आती हूँ। ठीक है, क्या बनाना है बोल दो। देखेंगे दीदी को क्या बनाना है, क्या क्या बनाना है। मेरे को तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। डॉक्टर को कुछ समझ में और दीदी आगे देखो। तो ये सामान है, तो इसमें है टिश्यू पेपर, कागज और पेंसिल, कार्डबोर्ड के लिए रखे हैं। अरे वो पेंट करी थी, वो पेंट और करने ये का है ग्लू और ये है पेंटर। पेंट आ रहा हाँ, और ये पेंट ब्रश और पेंट्स है और पेंसिल है, शार्पनर, इरेजर है, स्केल है। फ्रेंड्स फ्रेंड्स दीदी ना ये पेंटिंग से नहीं कर रही है, बस पेंट से कर रहे हैं बल्कि नहीं, लेकिन दीदी ये ग्लू से कर रहे हैं। नहीं, ग्लू से भी कर ले, इसके बाद पेंट भी कर ले। मैं ग्लू से नहीं करी, पेंट से करी। ग्लू से कैसा करते प्लग? नहीं तो वहाँ भी तो बोले कि मैम अच्छे से नहीं चिपकता, फिर ग्लू डाल के वो करना, पेंट करना। ग्लू से करे, पूरा ग्लू से नहीं करी। फर्स्ट जैसे हम लोग खाली ग्लू डाले, ग्लू डाल के उसके ऊपर खाली व्हाइट पेंट करे एक साइड का। ग्लू डाल के व्हाइट पेंट ग्लू और पेंट कलर बोलते हैं। देखो नॉर्मल ग्लू कैसे रहते हैं, हम लोग को खोल के एक वो आता है, इससे हम ऐसे डाल सकते हैं। ये क्या, इसको खोलना नहीं पड़ता, इसको ऊपर करना पड़ता, ऊपर करके करना पड़ता। इसको थोड़ा निकालेंगे, देन बंद कर दी तो नहीं निकलता। ऊपर कर तो निकल। तो चलो हम लोग स्टार्ट करेंगे। करना चाहिए दीदी को, वो तो बताओ। हेलो करेंगे, मैं ना यहाँ पर बैठ जाती हूँ तो हम आपके घर करना चाहिए। तो मेरे को तो मैम बोले थे कि ये मैं एक ही बार पेंट करी, पहले इसके आगे इसको करना क्या है। मेरे को अभी एक बार पेंट करना है, उसके बाद इस पूरा मेन काम। इसको वापस से व्हाइट पेंट पर करना, मैं कर दूंगा। अरे नहीं ना दो प्लीज, ये पेंटिंग का दीदी को करने दो, मेरे को पसंद। अरे इसके बाद तो पूरे हाथ गंदी गलीस होने वाले हैं। चलो प्लीज ना करने दो, ऐसा तो अलग टाइप से करना है बाबा। अलग टाइप से कर दो, ऐसा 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 एक लाइन में कर दो प्लीज ना। स्कूल का है ना, देखो मैं आपको इतनी सारी हेल्प करने दे रही हूँ टाइम, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, उसके बाद तो बोलो। इसके बाद हम लोगों को इसके ऊपर कुछ ड्रॉ करना है, हमारे जो मन है वही ड्रॉ करना है। आपको ड्रॉ करना है, हम लोग को सब आप कर दो। नहीं खाली ड्राइंग तक मैं करती हूँ, उसके आप हम तीनों में करना है। हाँ सुनो तो सही, फिर क्या करना है। ड्रॉ करे बाद हम लोग को ये टिश्यू लेना है, इसके हम लोग को छोटा छोटा तोड़ देना है। ऐसे तोड़ के टॉय की प्लेट ले लेंगे। ओके, टॉय की प्लेट ले लिए बाद हम ना छोटे तोड़ के उसके ऊपर रख देना। अब हम ना जो ड्रॉ करें ना वो वाला, फॉर एग्जाम्पल ना टेडी बेयर ड्रॉ करें, हम लोगों को उसको कौन सा कलर करना है वो हम लोग को टिश्यू पेपर को कलर डालना है उसके अंदर और मिक्स करना है। हाँ वो भी मिक्स करके फिर वो भी बता देना। आप दोनों भी करो, ठीक है। करके क्या करते हैं, अब आप ला चिपका दो, हो गया काम इतना। हाँ हमें क्या हेल्प करे फ्रेंड्स, इतना हेल्प करे शाम हो जाती, इतना ज्यादा ही प्रोजेक्ट। जान दो, ठीक है फिर मैं कर लेती हूँ। ठीक है मैं कर लेती हूँ, मैं कर लेती हूँ पूरी चीजें।
ठीक है। फेविकॉल का ठीक मैं कर लेती हूँ। तो ठीक है, मेरा भी एक प्रोजेक्ट है, मैं आपको वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। फर्स्ट मैं इसके ऊपर ग्लू लगाऊंगी ताकि जो मैं पेंट करूंगी ना। स्केल से छोटा तो ये अच्छा है। हाँ स्केल क्यों लाया वो तो? नहीं, हम लोग कुछ कोई ड्रॉ करना है, स्ट्रेट लाइन डाली तो स्ट्रेट लाइन नहीं है तो हाँ। तो फर्स्ट मैं इसके ऊपर ग्लू लगाऊंगी ताकि जो हम यहाँ पेंट करेंगे ना फिर वो निकलना नहीं चाहिए। अरे लग गया। अब मुझे व्हाइट कलर का पेंट होना है। मेरा ब्रश दे रही हूँ। इसमें ये ब्रश कोसे कलर से बनाऊं। इसमें सिल्वर कलर, सूख जा जल्दी। व्हाइट कलर, ऐसे थोड़ा सा ज़्यादा बिल्कुल ऐसा कर। नहीं कर सकते हो। ऐसा करे तो पूरा लाइन से नहीं आता। देखा ग्लू का निशान है, फिर अब ग्लू स्प्रेड करना था। अरे हाँ नहीं मैं वो वॉइस लगा देखा, पूरा ग्लू का निशान आ गया, पूरा धब्बे दिख रहे अंदर। दो दीदी ऐसा सर्कल बनाना, पूरा धब्बे दिख रहे हैं। हाथ पे क्या कुछ भी ना अपना ड्रॉ कर लेना वाले ना, क्या मतलब हाथ में चिपक गया है? नहीं वो क्या है, वो ऊपर ऊपर आ जाता है, वो ग्लू का असली है। ज्यादा पर जान दो कुछ भी ना, तुम जैसे बिना पेंट कर रहे ना ऊपर से क्या बोलते टिश्यू पेपर भी कलर करके लगा रहे तो नहीं दिखता था। अब और थोड़ा ना इसके बाद ऐसे स्ट्रेट स्ट्रेट ऐसे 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 कर लो। तो मेरे को पूरा मैम बोले एक ही साइड से करना है तो ताकि अच्छा आता बोल के बोल, और नीचे के साइड्स में नहीं करना बोल के बोले थे मैम, तो लग जा रहा बोल के निकाल दे। ओके ओके, और कुछ हो गया। हो गया। तो बस इसको सूखने की देर है, हम लोग को फिर ड्राइंग करनी है। दीदी मैं इस टिश्यू ले लूं, ठीक है? क्यों? एक सेकंड, और प्लीज इमरजेंसी। तो ठीक है, तुम लोग क्या ड्रॉ करेंगे? मेरे को अपने हाथ में पेंट लग गया दीदी की हेल्प करने के चक्कर में। आप जैसा कलर था वो डिजाइन आ गया ग्लू का। वही जो बोल रहे थे मेरा। अब बस क्या ड्रॉ करेंगे हम लोग? बटरफ्लाई। बटरफ्लाई बटरफ्लाई वेयर आर यू गोइंग? बटरफ्लाई। कुछ और ड्रॉ करेंगे। फ्लावर। तब तक मैं इसको फैन में रख के आती हूँ। 2 मिनट दीदी एक सेकंड रुको। आपको पेन से ड्राइंग करना है ना? नहीं, पेंसिल से। पेंसिल से इसमें कैसे? पेंसिल से लाइट करना है, फिर उसके ऊपर तो आदम मेरे को जो लग रहा है कि बटरफ्लाई ड्रॉ करेंगे वो बहुत अच्छा रहता। मतलब अगर हम लोग क्लाउड ड्रॉ करें तो भी मतलब अच्छा रहता क्लाउड्स, एंड बटरफ्लाई मतलब भी अच्छा ही रहता। मैं तो फ्लावर बोल रहा हूँ। मम्मा अगर फ्लावर में कुछ भी गलती हुई ना, इतना तो अच्छा है। रोज बना सकते हैं, सनफ्लावर बना सकते हैं, लोटस बना सकते हैं। दीदी देखिए मैं वाटरमेलन ड्रॉ करी। इधर आपको करना है लाइट ग्रीन वाटरमेलन, इधर ऊपर पार्ट करना है आपको लाइट ग्रीन, नीचे रेड, और ये बीच को ब्लैक है तो ग्राउंड। ठीक है, देखो हॉस्पिटल मेरा बहुत इधर आप पीछे बनाओ। मेरा बहुत इजी मैटर है। बाय बाय। देखो अभी मेरे को जाना है हॉस्पिटल।
यहाँ तो मैं अल्लाह हाफिज़। इसके बाद यहाँ ट्री बनाना। अब बाय सबको दीदी, बाय आदम, बाय। फ्रेंड्स मैं सोची तो मैं कोई ऐसा लगा कि मैं फ्लावर वास ड्रॉ करती हूँ, तो अब मैं फ्लावर वास ड्रॉ करने वाली हूँ। और मेरा नहीं है तो बहुत बोर भी दिख रहा, और आदम मेरी हेल्प करते बोले तो मैं आदम की ड्राइंग करे आज बुलाती हूँ। तो चलो ड्रॉ करते हैं मम्मा। इसमें ग्लू लगाई थी बल्कि स्केल थोड़ा थोड़ी चिपक जा रही। तो फ्रेंड्स मैं अभी आपको ना ये ड्रॉ करने के बाद मिलती हूँ। आज तो जल्दी है, देखो मेरा एंड पे है। आ गया। हाँ बैठो। तो ठेले ले तो हाँ तो मैं कैसा पीने के लिए पानी है, नहीं पीने का नहीं है। तो यहाँ क्यों रखा है जी? हाँ कुछ करने आपको बता दूं मैंने। अच्छा दिख रहा है, लेकिन ये जो आप ग्लू को ऐसा निकला ना तो वो फूल के। हाँ मैं कुछ करने वाले ना तो अच्छा दिख रुको। हाँ तो फ्रेंड्स मैं थोड़ा लाइट करी तो आपको नहीं दिख रहा होगा। मैं जब क्या बोलते पेंट में वो टिश्यू पेपर लगाऊंगी ना जो आपको दिख रहा होता है, तो आप बोलिएगा कैसा लग रहा है। तो फ्रेंड्स अभी मुझे ये अकेले ही करना पड़ेगा क्योंकि आदम को समझ में नहीं आ रहा, इसलिए मुझे अकेले ही करना पड़ता। तो चलो करते हैं। तो फ्रेंड्स मैं ये टिश्यू पेपर को तोड़ लूँगी और पूरा तोड़ के इसके ऊपर रखूँगी। और बारीक तोड़ना है। जल्दी तोड़ लेती हूँ, फिर बनाना भी है मुझे यार। फिर इसके अंदर पानी डालना है, थोड़ा और छोटा करना पड़ता है क्योंकि थोड़े बड़े बड़े करती हूँ मैं। चलो अब मैं डालूंगी इसके अंदर पानी। तो फ्रेंड्स अभी मैं पानी डाल ली हूँ। अभी मुझे ये पूरा निचोड़ के इसके अंदर डालना है। ये निचोड़ने के लिए मैं आदम को बुलाई थी, लेकिन उनको कुछ समझ में नहीं आया ये वाला, तो आदम चले गए। और मेरा नहीं रहने से उनको थोड़ा ज़्यादा ही बोर हो रहा है, तो मैं निचोड़ लेती हूँ ज़्यादा। हाँ चलो अब मैं इसके अंदर डालूंगी ग्लू। पर ये वैसा नहीं हुआ जैसा मैं सोची थी, लगता है मैं ज्यादा पानी डाल दी। फिर बाद में चलो ग्लू डाल कर देखते हैं कैसा है। मुझे लग रहा ग्लू से और चिपक जाए। इतना थोड़ा वो इतना में तो ज्यादा करे थे, पानी डाल के थोड़ा हो गया, लगता है चिपक गया पूरा। देखेंगे और आगे करके। एक तो टिश्यू पेपर करना था, एक पूरा डाली मैं। और पानी भी पूरा खत्म नहीं। दूसरा करूँ, पानी इसमें टिश्यू पेपर डालो पानी में और निचोड़ो। आप फाड़ दो क्योंकि मेरे को फाड़ना नहीं आता वो वाला टफ। एक सेकंड में इसमें ग्लू तो डाल देती हूँ। और निचोड़ू बोले आप, मैं निचोड़ ली बात बोले आप। अरे दूसरा टिश्यू पेपर जी, अब पहले ये तो होने दो, अगर ये सही नहीं हुआ तो फिर देखना कैसा करना है। ठीक है। इसलिए आप ऐसा करना तो ज्यादा आते। तो अब मैं पॉट को करूंगी ब्राउन कलर। इसमें ब्राउन नहीं है।
आधो दूसरे पेंट्स में से ब्राउन लेके आते हैं। तब तक मैं इसको करूंगी येलो कलर आधो लाइट आप जब क्योंकि ये बहुत थोड़ा है और इसमें येलो कलर भी करना बस थोड़ा है, इसीलिए मैं येलो कलर ही कर दूंगी। ऐसे डाल दूं? चलो इसको मैं करने वाली हूँ मिक्स। गिर जा रहा है। तेज मिक्स कर लेती हूँ। हाँ अब आ रहा थोड़ा थोड़ा चूड़ा चूड़ा आ रहा। अब फिर मैं मिक्स कर ली हूँ। अब मैं इसके अंदर लगाऊंगी इससे। तो चलो अब लगाते हैं। थोड़ा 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 सा लेके परफेक्ट है जैसा मैं सोची। तो ऐसे लेना है मेरे। अरे मेरे को अपडेट याद है, इसमें ब्राउन कलर नहीं लग। क्या बोले आप? इसमें ब्राउन कलर नहीं लग सकता, आप ब्लैक कलर तो भी लगा लो। क्यों? ब्लैक कोसा तो भी मिला के। क्यों? अरे क्योंकि क्या बोलते हैं इसको, हम लोग का जब पेंट करते थे नहीं करते थे जब भी ब्राउन नहीं लेता था। अब होगा ना? नहीं है जी। ठीक है बाद में मैं कर लेती हूँ चेक। ठीक है नहीं है। देखे ऐसा मैं दूसरा टिश्यू पेपर कर लो। नक्को नक्को पहले ये तो होने तो ओ इसमें टाइम लग रहा अभी। मैं आपकी हेल्प करो। आप बोले ना ऊपर से कि आपको नहीं मालूम कैसा फाड़ना वो। पहले इसको लगाने का। लगाने में? हाँ नक्को पापा लगाने में नक्को ने। और मैं करो। आप डाल के दे दो, मैं ऐसा लगा तो ना। नहीं बाबा मेरा खुद निकल जा रहा है बाहर वो पेंट। अरे निकल ही नहीं रहा, चिपक गया इसको। हाथ से करो। बहुत आगे कर दिया। कोई बात नहीं पीछे कर देती हूँ। मेरे को एक चीज समझ में नहीं आ रही है कि ये टिश्यू पेपर को क्यों तोड़ के बना ले। हम लोग अच्छा कलरिंग भी कर सकते हैं पेंट से, इतनी मेहनत क्यों? अब मैम बोले ऐसा करो, कब मैं क्या करूँ? मैम तो करके दिखाना एक बार। करे मैम ना इतना अच्छा पैरेट ड्रॉ कर रहे थे ब्लैक कलर के शीट ऐसे जिसको कार्डबोर्ड भी नहीं बोल सकती मैं क्या बोलूं समझ में नहीं आ रहा। प्लास्टिक नहीं फिर क्या है? मैम से तो मैम ना पैरेट ड्रॉ करके करे थे। दरवाजे में मेरे को ऐसा लग रहा है कि वो दरवाजे किससे बनाते वो है साइड से लग रहा। टिश्यू पेपर से बनाते दरवाजे? नहीं वुड भी हो सकता, टूटला भी नहीं। देखो अट्टा तो भी टूट जाता। अच्छा इसको बोल रहे हैं? हाँ ये वुड है। तो मेरा येलो कलर हो चुका है और थोड़ा फैल चुका है। वहां पे मैं डालूंगी ब्राउन कलर। अब मैं क्या ऐसा अब इसका क्या करूं मैं? इसको मैं फेंक के और वॉश करके आ जाऊं।